लास्ट बॉल ऑफ द ओवर, फुल टॉस, मिस हिट, आउट होने का खतरा, यकीनन आउट होंगे और कैच लेने में कामयाब हुए कश्मीरी का एक परफेक्ट इख्तिताम। जी बिल्कुल, इस दफा लोअर फुल टॉस बॉल था। अच्छी बॉल, शानदार डिलीवरी, यॉर्कर, क्लीन बोल्ड। फाइनली इनको विकेट मिल गए कादिर कश्मीरी को। इन स्विंगिंग यॉर्कर और विकेट्स ऑलमोस्ट उन्होंने कवर, ये वो मंजर है, टॉप क्लास, परफेक्ट। जी बिल्कुल, कादिर